ई साइकिल मुझे दे दो बाबा बुलडोजर। बुलडोजर छोड़कर तुम साइकिल काहे चला रहे हो रे? ई साइकिल हमार जात भाई अखिलेश बा का है। अखिलेश जी का साइकिल पंचर हो गया है लालू जी। आजकल योगी जी का बुलडोजर ही यूपी में धमाल मचा रहा है। साइकिल किसी का भी हो लालू जी, लेकिन बाबा बुलडोजर अगर एक बार चढ़ गया ना तो उस पर सीधा बुलडोजर का ठप्पा लग जाता है। आप जाकर भैंस की सवारी कीजिए, तब तक मैं अखिलेश जी से मिलकर आता हूँ।